ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਪੀਐਸ ਟੈਟ ਦੀ ਲਈ ਗੈਸ ਵਰਕ ਹੈ ਜਾਂ ਟ੍ਰਿਕਸ ਅਪਲਾਈ ਕਰਨੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਸਿਕ ਆਧਾਰ ਇਹ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਵੀਡੀਓ ਹੈ ਇੱਕ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਵਾਲੀ ਹੈ ਇੱਕ ਫੁੱਟਪ੍ਰਿੰਟ ਵਾਲੀ ਹੋਏਗੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਆਧਾਰ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਦੇ ਮਾਈਂਡ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਔਰ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਦੀ ਐਕਸਪਰਟਨੈਸ ਨੂੰ ਚੈਲੰਜ ਔਰ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਦੀ ਵੀਕਨੈਸ ਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਜੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਰਾਈਟ ਰਿਸਪੋਂਸ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬੇਬਿਲਿਟੀ ਨੂੰ ਵਧਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਸੋ 150 ਕੁਐਸਚਨ ਨੇ 150 ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੁਝ ਕੁਐਸਚਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿੱਚ ਔਰ ਕੁਝ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਨ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਉਪਰੋਕਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਹੋਇਆ ਹੈ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਫੋਰਨ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਫੋਰਨ ਦੇ ਐਮ ਸੀ ਕਿਊ 2400 ਦਾ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਵਿਲੀਅਮ ਪਾਊਂਡ ਸਟੋਨ ਨੇ ਉਸਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਿਹੜਾ ਕੰਕਲੂਜ਼ਨ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕੰਕਲੂਜ਼ਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਜਾਂ ਉਪਰੋਕਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਹੜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਰਾਈਟ ਰਿਸਪੋਂਸ ਲਈ ਕਿਹੜੀ ਰੋਂਗ ਰਿਸਪੋਂਸ ਪਾਊਂਡ ਸਟੋਨ ਫਾਊਂਡ ਦੈਟ ਵੈਨ ਦਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈਜ਼ 3 ਆਪਸ਼ਨਸ ਏ ਬੀ ਸੀ ਦੇਅਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਕਲੀਅਰ ਬਾਇਸ ਪਰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈ ਵੈਨ ਦੇਅਰ ਆਰ 4 ਆਪਸ਼ਨਸ ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 4 ਵਿਕਲਪ ਨੇ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਉਦੋਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ 28% ਸੰਭਾਵਨਾ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਦੀ ਵਧੇਰੇ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਪਰ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮੰਨਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰਿਸਰਚ ਹੈ ਜਨਰਲਾਈਜ਼ ਅਪਲਾਈ ਉੱਥੇ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਰਿਸਰਚ ਕੀ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ 'ਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਲਈ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਪੇਪਰਾਂ ਦਾ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਰਿਸਰਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਰਿਸਰਚ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਹੁਣੀ ਕਰਾਇਆ ਹਾਂ ਕਿ ਆਊਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਹੈ ਦੂਸਰੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੇ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਈਂਡ 'ਤੇ ਫੋਰਨ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਰਿਸਰਚ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਾਈਂਡ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਦੈਟ ਇਜ਼ ਵਾਈ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛੇ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਆਏ ਹਾਂ ਪਾਊਂਡ ਸਟੋਨ ਦੀ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਠੀਕ ਹੋਵੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਪਰਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੋਰ ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ 34% ਔਰ ਨਨ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ 21% ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਮਝ ਲੈਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ 25% ਤੋਂ ਵੱਧ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪਿਛਲੀ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਹੈ ਏ ਬੀ ਸੀ ਡੀ ਜਾਂ ਚਾਰਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ 25-25-25-25 ਬਣਦੇ ਨਾ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਬਣ ਗਿਆ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸਪੋਂਸ 25% ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਰੈਕਟ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਉਹਦੇ ਰਾਈਟ ਹੋਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਔਰ ਜਿਹੜੇ 25% ਤੋਂ ਘੱਟ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲਤ ਹੋਣ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਨ ਸੋ ਇੱਥੋਂ ਇੰਡੀਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਪਰੋਕਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਹਦੇ ਗਲਤ ਹੋਣ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਇਹ ਰੋਂਗ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਗੇ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਇਹ ਸਹੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਣਗੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਦੇਖ ਲਈਏ ਕਿ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਸਾਡਾ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਦੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹੈ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਵੈਸੇ ਪੇਪਰ 'ਤੇ ਕੀਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿਖਾਈ ਦੇਵੇਗਾ ਵੈਰੀ ਈਜ਼ੀ ਕਿ 2018 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਇਆ ਹੈ ਟੋਟਲ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਇਹ ਪਹਿਲਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਖ ਲਓ ਹਾਂ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਇਹ ਵਰਲਡ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਹੈ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦਿਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਰਲਡ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਰਿਸਰਚ ਹੋਈ ਹੈ ਇਹ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪੀ ਐਸ ਟੈਟ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9 ਕੁਐਸਚਨ ਅਜਿਹੇ ਆਏ ਹੈ 150 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮੈਂ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ 150 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9 ਕੁਐਸਚਨ ਅਜਿਹੇ ਆਏ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਸ਼ਬਦ ਉਪਰੋਕਤ ਸਾਰੇ ਵਰਤਿਆ ਗਿਆ ਹੈ ਹੁਣ ਇਹ ਕੀ 9 ਜੇ ਅਜਿਹੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਵਾਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ ਉਹ 9 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 7 ਜਿਹੜੇ ਸੀ ਉਹ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ 9 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ 7 ਰਾਈਟ ਸੀਗੇ ਔਰ 2 ਗਲਤ ਸੀਗੇ ਇਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਪਰਸੈਂਟੇਜ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਹ 78% ਰਾਈਟ ਸੀ ਔਰ 22% ਰੋਂਗ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਵਰਲਡ ਦਾ ਕ੍ਰਾਈਟੀਰੀਆ ਹੈ ਇਟ ਮੀਨਸ ਸਾਡੇ ਪੇਪਰ ਸੈਟਰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਾਇਸ ਨੇ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਰਾਈਟ ਆਨਸਰ ਹੋਵੇ ਪਰ ਅਸੀਂ ਅਗਲਾ ਵੀ ਐਨਾਲਿਸਿਸ ਕਰਨਾ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਚੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਇਹ 2018 ਦਾ ਸੀ 2020 'ਚ ਦੇਖੀਏ ਜੇਕਰ ਸਿਮਿਲੈਰਿਟੀ ਹੋਈ ਫਿਰ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਿਮਿਲੈਰਿਟੀ ਨਾ ਵੀ ਹੋਈ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਕੰਕਲੂਜ਼ਨ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਸਿਧਾਂਤ ਗਲਤ ਹੈ ਇਸ ਨੂੰ ਨਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਜੇ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਇਟ ਮੀਨਸ ਇਹ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਰਿਸਰਚ ਜਾਂ ਵੀਡੀਓ ਦਾ ਫਾਇਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅੱਛਾ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਲ ਆਫ ਦੀ ਅਬਵ ਵਾਲੇ 7 ਕੁਐਸਚਨ ਆਏ ਨੇ 7 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 4 ਕੁਐਸਚਨ ਠੀਕ ਹੈ ਔਰ 3
गलत ने, तीन गलत है। टेंडेंसी देखिए तो ज्यादा टेंडेंसी फेर वीर ऑल ऑफ द अबव दे राइट होने की ज्यादा है। जे तुसी ये देखना है ये परसेंटेज कढ़नी होवे तो 60% मेरे ख्याल 40 लगभग किया जा सकता है, ये जरूरी नहीं है, पर यह दिखता है कि ज्यादा रिस्पोंस ऑल ऑफ द अबव ठीक सी। 2018 का सो उत्थे कंक्लूजन ये कढ़िया जा सकता है कि ऑल ऑफ द अबव रिलेटिवली जे चार ऑप्शन विच तुहाडे को ये दो निकल गई नीचे ऑल ऑफ द अबव जां जे तो दो पता ही लग गई आ नैचुरली दो पता लग गई ऑल ऑफ द अबव होएगा ही होएगा। जे तुहाडे को टाइम नहीं है, बहुत घट टाइम है, लास्ट से दो मिनट बचे हैं, 5-6 क्वेश्चन करने हैं, विचों दो एक क्वेश्चन ऑल ऑफ द अबव आया तो नैचुरली है तुम ऑल ऑफ द अबव नूं प्रैफर कर सकते हो। अजे ही स्थिति विच अजिहा यूज हो सकता है जो तो टाइम है उदो चारा फैक्टर नू कंसीडर करके ऑल ऑफ द अबव वल थोड़ा जा बायस हो सकते हो। ए बार मैं इस दे वीडियो दे लिखा से हैरानीजनक सिट्टा, वो हैरानीजनक सिट्टा ए है, बड़ा ही अजीब। दूसरी ऑप्शन साढ़े को की है, अगे चलते हैं, दूसरी ऑप्शन की है नन ऑफ दीज की ये वरत्या गया है। वर्ल्ड वाइड रिसर्च जी तय कह रही है कि ये एवरेज नालों 25% तो घट जी है इसका प्रयोग होंदा है। तुसी हैरान हो गए 2018 के 6 क्वेश्चन आए हैं जिन्हां दे विच नन ऑफ दीज ऑप्शन सी, लास्ट डी ऑप्शन ही होंदी है। पिछली वीडियो विच ये गल करके आए हाँ कि डी सब तो घट राइट आंसर होंदा है और डी सब तो घट राइट आंसर होंदा है और डी ही जो नन ऑफ दीज है नैचुरली है प्रोबेबिलिटी ऑफ रोंग वध जांदी। हैरानगी दी गल की है कि 2018 दे विच 6 दे 6 क्वेश्चन ही रोंग क्वेश्चन सी, एक भी नन ऑफ दीज ऑप्शन करैक्ट नहीं सी। इस तो स्पष्ट हो रहा है कि नन ऑफ दीज जो है तो उसनू मैक्सिमम अवॉइड किया जाए, पर इस तो पहला 2020 का भी देख लेना चाहिए एनालिसिस की है। वेरी स्ट्रेंज, वेरी एस्टोनिशिंग के ये ज़्यादा हैरान करने वाला है, इसलिए वीडियो का नाम ही रखा सी। 15 क्वेश्चन आए ने, 15 क्वेश्चन आए जिन्हां दे विच नन ऑफ दीज है। बहुत हैरानी वाली गल है कि 150 दे विच्चों देखो तुसी 15 क्वेश्चन आ रहे ने, 10% बन रहा है और 10% दे विच्चों एक भी अजिहा क्वेश्चन नहीं है जिहदा करैक्ट रिस्पोंस नन ऑफ दीज होवे, ठीक, जीरो नन। 15 दे 15 विच्चों किसी का भी नन ऑफ दीज आंसर नहीं सी। इट मीनस पिछे भी 2018 भी जे 100% यही चूज किया जा रहा है कि नन ऑफ दीज जेड़ा है वो राइट आंसर नहीं होएगा। इट मीनस ए कंक्लूजन मेरे ख्याल से पिछले नालों ऑल ऑफ द अबव नालों एफीजीडी नालों ये बैटर कढ़िया जा सकता है कि नन ऑफ दीज जो ऑप्शन आती है जो लॉजिक दे नॉलेज काम नहीं करते तो यह सोचा जा सकता है कि नन ऑफ दीज इज रोंग आंसर। इस वीडियो का फायदा की है कि इस क्वेश्चन का आंसर तुहानू मिल रहा है कि मैनू विकल्प जां ऑप्शन तो केड़ी तो बचना चाहिए है, नन ऑफ दीज तो सानू बचना चाहिए है कि इसनू अवॉइड करना चाहिए है और मैनू केड़े विकल्प नू पसंद प्रैफर करना चाहिए है। मैनू जे ये अलग अलग चीज़ा है दोनों इकट्ठे नहीं आएंगे, दोनों अलग अलग हो रहे हैं। जेकर 15 क्वेश्चन देखो, जे 15 क्वेश्चन नन ऑफ दीज दे आए ने, शायद 6 किन्ने ऑल ऑफ द अबव आए ने, जे 21 दे करीब लगभग जिन्हें भी है इन्ने क्वेश्चनों विच ऑल ऑफ द अबव दे नन ऑफ दीज वरत्या गया है तो इट मीनस के ये इन्फॉर्मेशन तुहाडे काम आ सकती है कि जो ऑल ऑफ द ऑप्शन है तो उन्हें बायस होना प्रैफर करना, जो नन ऑफ दीज है तो मैक्सिमम प्रैफर करना आफ्टर नॉलेज एंड लॉजिक अप्लाई करन तो बाद कि ये रोंग आंसर ही होएगा। इन्ने नाल ही तुहाडे जिहड़ी है टेंशन वो घट जाती है। जो तुहाडे कोल दो विकल्प हैं तो तुसीं किन्नू चुनोगे, मान लो ये ऑप्शन ए है, बी है, सी है और ए वाला डी है ऑल ऑफ द अबव। ऑल ऑफ द अबव वाला ज्यादा क्वेश्चन कितना सौखा बन जाता है, जे तो तुहानू पता लग गया कि ए ठीक है ए ठीक है फिर तो डी नू सीधा क्लिक कर ही देना है, वेरी ईजी। हाँ नन ऑफ दीज विच जो ए बी सी तो ए हो गया डी चूज करना है, साड़ी हुण तक दी टेंडेंसी की कह रही है कि नन ऑफ दीज जदों तुसीं कंसीडर कर लिया तो नन ऑफ दीज ये गलत ही होने की ज़्यादा टेंडेंसी। अजिही स्थिति विच आउंदे हो तो तुसीं ए बी सी विचों ही फिर उत्तर लगाओगे। जे फिर भी कोई तुहाडे कोल उत्तर लॉजिक जां नॉलेज नहीं है, जिवें पिछली वीडियो च दस के आया हाँ कि बी सब तो ज़्यादा राइट आंसर हुंदा है और
जो लॉजिक बायस हुंदा है सी थोड़ा जा सीवल तो सीवल आ सकते हैं जे ए तां है जे कर लॉजिक तुहाडा ए या बी किसी नूं सही तरह चुन रहा है ना जिवें कि मैं पिछे वीडियो विच वाइगोस्की वाली वीडियो जां प्याजे वाली वीडियो देखियो उहदे विच सिस्टमैटिकली एक क्राइटीरिया वाइगोस्की साहब दा लभिया है सारे ही क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं हो सकता है। सो इस ट्रिक की वरतों किद्दां करनी है उहदा जो है इनफॉर्मेशन है के एलीमीनेट करन लई एक ऑप्शन नू दूसरा सिलेक्टिंग वन ऑप्शन फ्रॉम टू प्रोबेबली राइट आंसर उहदां चों चुनन लई यूज़ उदों करना है जदों टाइम बहुत घट है जदों प्रैपरेशन बहुत लो है तुहाडी जदों क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट लग रहा है वर्ड्स ते फ्रेज वाकांश या वर्ड कोई जिहड़ा है उह समझ नहीं आ रहा जिहड़ा तुहानू रीजनिंग करन च हैल्प नहीं कर सो ये यूज़ कर सकते हो ट्रिक एमरजेंसी दे विच इस दे नाल ही होर ट्रिक्स दियां वीडियो लर्न टू एक्चुअलाइज दे प्लेलिस्ट जाके टेट बेसिक कोर्स विच पईयां होईयां नाल ही ओ वीडियो पईयां होईयां हन जिन्हां विच ये दस्या जांदा है कि जदों ऑप्शन विच ये पर्टिकुलर शब्द आवे तां ओ प्रोबेबली 99% रोंग ही होएगा ये शब्द कोई आवे तां ओ प्रोबेबली 99% सही ही होवेगा ओ शब्द ही जे तुसी लर्न कर लैंदे ने घट्टो घट्ट 8-9 दे करीब वीडियो होणगीआं नैचुरली है कि तुहाडी तैयारी बड़ी जल्दी हो सकती है। इस तो इलावा एक जो वीडियो है वो कि पेपर नूं अटैम्प्ट किद्दां करना है सब तो वधिया ढंग नाल पेपर किद्दां दित्ता जा सकता है सो वो दो राउंड लगा के वो घट्टो घट्ट दो राउंड तुहानूं जरूर लगाने चाहिए हैं वीडियो विच तीन भी मैं सुजैसट किए हैं। होर कोई प्रॉब्लम डिमांड एरिया जिहड़ा तुसीं बीएड डीएलएड एमएड यूजीसी नैट एजुकेशन च पढ़ना चाहते हो कमेंट बॉक्स मैनू ऑर्डर कर सकते हो। लर्न टू एक्चुअलाइज डॉक्टर तीरथ सिंह थैंक यू।